नहीं चार राउंड एक दो तो थले थले आती होंगी। ये इसका साउंड जो है आप सुन सकते हैं बिल्कुल ख़राब है, और हम अभी इसके टैपर बनाएंगे और आपको इसका साउंड बिल्कुल नई गाड़ी के जैसा बनाएंगे और आपको दिखाएंगे कि नई गाड़ी कैसे होती है, साउंड कैसे होता है। ये टीम माशाल्लाह हमारी लगी हुई है इसको खोलने के लिए, और अभी टेस्ट हो जाएगी। दही हैं 2 RPM दही बस। बिल्कुल ख़राब साउंड है गाड़ी। अभी जब साउंड बनाएंगे ना इसका माशाल्लाह फिर VIP हो जाएगी। तो देख स्टार्टिंग ट्रे ले एक और ट्रे एक और आज पे है ना जी जी डाला ले आ चप गई उन्हीं की गोटी तार दी मारना यही तो गल्ला फिर अधिक तो
आओ इधर जी जा कितना खोलियां ताना चुप चुप के अंदरों दिखा दे रहा मेरे अंदरों ना ये बिल्कुल फार्म पाइया पाइया गरम बहुत है गड्डी ओए होए इनको पक्का शक्का ला दो बीचों पे को फाड़ दें चोकलो कर लो चल ये तो इतना कैमरा कर ना एन तो लो मर जा फिर ना तो सही लग गया देख लगा कर Yeah, here we can. ये दिखा होने दो चल आसान दी वीडियो आसान आप क्या हाल है आसान जब से आपने आपको अल्लाह ने बेटा दिया है ना जो करके आप आते ही नहीं हो फिर क्या करें हमें उठ नहीं रहा क्यों बस मशरूफ रहते हैं ना बच्चे के आसपास उठते हैं तो समझ खराब हो गया नहीं होश नहीं कह सकते बस उसे सही रात एक टाइम पर सबको खड़ा किया होता है ना खुद सोचना ना वो करेंगे दिन में 4 बजे रात को ये देखो जो तेरे मम्मी पापा उन्होंने भी ऐसा ही किया जब से पैदा हुआ ठीक है ऐसा तो फिर होता है ना जैसे आपने किया होगा ना वैसे आपके साथ होगा अस्सलाम वालेकुम अपनी गड्डी के लिए आ गया जी पार्सल है पैकेज है जो आगे के पास जी जी Ready?
सही तो है चेक कर काम लिख लिख दो पट्टी ले कलो दोवें कोलियां काटे दी एक कितने नंबर है हाँ 32 45 46 को देखो सारे तरफों तो दूसरी कर ला ना ठीक हो गया ये ठीक हो गया हूँ और ਉਹਨੂੰ ਕੱਲ ਪਰਲੇ ਨੂੰ ਪਰਲੇ ਚ ਕਿੰਨੇ 40 ਸੀ 42 ਪਾ ਕੇ ਦੇਖੋ ਹੋਰ 44 45 ਦੋ ਇਹ 43 ਆ ਪਾ ਹਾਂ ਕਿਲਾ ਇਹ 43 40 ਕੱਢੀਏ 43 ਚੱਲੇਗੀ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ठीक ओ VIP हो गया फिट कर दो इन्हें फिट कर दो लाइन है ना होनी चलो खुली नोज क्लास दे भाई चलो रखो टोपी बराबर बराबर गेम कटी होंगी केड़ी है पकड़े नू
उस्ताद है, मैं उस्ताद नहीं। मोबाइल भी बड़ी खा खा के आया। हाँ जी, कैमरा भी तो हिल जाता मोबाइल का। ये राउंड अप बेटा, राउंड पे रख के। हाँ? चलो जाओ, और ना लगाओ, फिर गिर जाओ, भी चोट लग जाएगी। और हार्ड हो जाता ना पैर। हैं? क्या? मोटा वाला अंकल है? तो इस मोटे वाले अंकल को क्या है? मारता है वो? पकड़ के ले जाता है मोटा वाला अंकल। हाँ? क्या करता है? हाँ? वाला कावड़े चेक करना करके ले जाता है। चल बिठा दिया। बड़ी स्कूल गई भाई कर दो। ऐसा बड़ी बच्ची स्कूल गई हाँ, स्कूल। सानिया ने कब स्कूल जाया करना? बिल्कुल खत्म हो गई, कच्ची गई। एक तो रेसा दे लिया जरा। मतलब ये हमारी गाड़ी साउंडलेस हो गई है। हमारी साउंडलेस हो गई है। मतलब आप देख सकते हैं। आप देख सकते हैं। ये मैं हूँ, ये हमारी बस स्टॉप है। फिर ये मैं हूँ, ये हमारी बस स्टॉप है। सच्चू की तरफ देखो ना। ये मैं हूँ, ये हमारी बस स्टॉप है। हाँ? हाँ चक मार। फिर मार कहीं मार। चल बंद कर। ला बेटा।
पेज इसलिए सोचना नहीं ना चलो मार मतलब मारो ही। हाँ दोबारा मारे बस 45 लाई रख फिर मार चलो प्रेशर 100% है स्टेबल रहना थोड़ी देर लाई रखेंगे फिल्म देखो सही है ਉਹਨੇ ਪੂਰਾ ਬਕਸਾ ਚੇਂਜ ਕੀਤਾ ਸੀ फिल्म सही है ना फिल्म करो ਇਹ ਤੋਂ ਘੰਟੇ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਜਾ ਕੇ ਫਿਰ ਲੰਮਾ ਸਲ ਲੈਂਦੀ ਹੈ ਫੌਰਨ ਸਲ ਮਾਰੀ ਹੈ ਉਸੇ ਵੇਲੇ ਚੱਕੀ टेंशन ना ले होने दे चलो मार दे गड्डी में ना मेरे ख्याल से एक तो रेखा दे के बंद कर दो 15-20 मिनट आधे घंटे बाद अपन स्टार्ट कर दो ठीक है हो सकता है ट्रैक्टर नाल भी बिल्कुल सही हो जाए ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ क्योंकि फ्यूल पंप का रोला नहीं है ਹਾਂਜੀ ਓਏ ਆ ਜਾ